भाई लड़की के खातिर ऊपर से नीचे पत्थर कूद जाएगा, अपनी जान दे देगा एक धोखे पे। लड़की दौड़ती उसको बचाने के लिए आती है, ये लड़का गिर रहा है नीचे। यार क्या कमाल की बात है, लड़की के खातिर जान दे दे रहा है। ये नीचे पहाड़ से नीचे गिर रहा है, लड़की पकड़ने में दौड़ती है, पहुंच नहीं पाती है क्योंकि पहले ही फान जाता है। ये लड़का नहीं जा रहा पहाड़ नीचे, लड़की फाड़ने की कोशिश करती है लेकिन वो